देखिए दोस्तों, यह लड़का कैसे हैरी पॉटर का पोस्टर बनाकर उसे बिल्कुल असली जैसा तैयार कर देता है। फिर बोतल वाले ट्रिक में दारू की बोतल हाथ से छूटने के बाद भी अपने आप पानी से भरती हुई दिखती है और फिर अचानक गिर जाती है। इसके बाद रिमोट वाला हेलीकॉप्टर हाथ से छोड़ते ही रियल हेलीकॉप्टर जैसा लगने लगता है। सच में ऐसा वीडियो आपने शायद आज तक कभी नहीं देखा होगा। अगर आप भी ऐसे ही जादू जैसी ट्रिक वाले वीडियो देखना चाहते हैं